हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज शिखा संवरकर एंड टुडे आवर टॉपिक इज साइकोलॉजी ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। सो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। बिफोर स्टार्टिंग द टॉपिक, फर्स्ट वी शुड नो What's the meaning of psychology? Psychology, there are so many definitions available on internet. There are so many books are available, so many research papers are available, and there are so many concepts are available related to psychology. But if we want to define the word psychology in one sentence, so how can we define it? Because there are bulk of material available on internet. So how will we define? So if you want to define it in one word, in one sentence, then we can say psychology is a science to study the behavior of living organisms. In Hindi, psychology means मनोविज्ञान। मनोविज्ञान अर्थात जीवित प्राणियों के व्यवहार का अध्ययन। So there are so many things available on internet, but I have included here some points. So we will see one by one. The first point is psychology is the science of behavior and mind. Scientific study of human mind and its functions, especially those affecting behavior in a given context. Second point is here, psychology includes the study of conscious and unconscious phenomena as well as feeling and thought. Third point here, psychology is a science which aims to give us better understanding and control of the behavior of the organism as a whole. Next point is psychology means psychology may be most satisfactorily defined as the science of human behavior. It is defined by Pillsbury in 1911. Now next point is it is also a definition given by this behaviorist or we can say psychologist in 1948. The definition is, first psychology lost its soul, then its mind, then it lost its consciousness. It still has a behavior of a sort. It means, actually, there are so many definitions available on internet. So, previously, it is related to soul. मतलब पहले इसको आत्मा का विज्ञान कहा जाता था. देन कुछ समय पश्चात कुछ लोगों ने इसको मन का विज्ञान कहने लगे. देन आगे चल के इसकी डेफिनेशन आई कि ये चेतना का विज्ञान है, चेतना से रिलेटेड है. बट धीरे धीरे इसमें और रिसर्च की गई और लास्ट में ये देखा गया इट्स रिलेटेड टू बिहेवियर. इट मींस साइकोलॉजी इज साइंस टू स्टडी द बिहेवियर ऑफ living organisms. So the scope of psychology is behavior of living organism. So this is the concept of psychology. Actually we can say it's a science to study of behavior of living organism. It means जीवित प्राणियों के व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान और psychology कहलाता है. So now we proceed with our next the important topic, that is growth and development. I think you all are better understood the meaning of psychology here. Now we will proceed with the next. So here, growth and development. Growth and development in Hindi we can say vriddhi or vikas. Here the processes by which a germinating seed or conceived organism is turned into the mature plant
or full-fledged being are collectively termed growth and development. यहाँ पर ये कह रहा है कि प्रोसेस या प्रक्रिया जिसमें एक जर्मिनेटिंग सीड मीन्स अंकुरित बीज और कंसीव्ड ऑर्गेनिज्म मतलब एक छोटा सा जीव जो अभी अभी बनना शुरू हुआ है इस टर्न्ड इनटू द मैच्योर प्लांट मतलब वो जो जर्मिनेटिंग सीड है वो मैच्योर प्लांट के रूप में बढ़ रहा है जो प्रोसेस है उसके धीरे धीरे बढ़ने की और फुल फ्लेश्ड बींग जो कंसीव्ड ऑर्गेनिज्म है जो छोटा सा जीव है वो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक बहुत फुल फ्लेश्ड फॉर्म में आ जाता है कंप्लीट फॉर्म में आ जाता है सो दिस प्रोसेस आर कलेक्टिवली टर्म्ड मतलब ये जो प्रक्रिया है किसी जर्मिनेटिंग सीड या कंसीव्ड ऑर्गेनिज्म की धीरे धीरे इम्प्रूव हो जाने की इसको कलेक्टिवली ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कहा जाता है Here the point is human development is a lifelong process of physical, behavioral, cognitive and emotional growth and change. So we can say this is growth and development. Now next is distinction between growth and development. Generally क्या होता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ज़्यादातर लोग इसको एक ही रूप में देखते हैं बहुत सारे लोग इसको एक ही फॉर्म में यूज़ करते हैं बट देयर इज डिफरेंस ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बोथ आर डिफरेंट वर्ड्स बट ज़्यादातर लोग उसको एक ही तरह से यूज़ कर लेते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ग्रोथ मीन्स वृद्धि एंड डेवलपमेंट मीन्स विकास ग्रोथ को हम एक लिमिटेड फॉर्म में देखते हैं जबकि डेवलपमेंट मीन्स ओवरऑल डेवलपमेंट ओवरऑल इम्प्रूवमेंट सो हियर फर्स्ट पॉइंट इज द टर्म ग्रोथ कैरीज अ लिमिटेड एंड नैरोअर मीनिंग मतलब कि ये लिमिटेड मीनिंग या नैरोअर मीनिंग को कैरी कर रहा है इट्स अ सब सिस्टम ऑफ द डेवलपमेंट एज इट इज कंसर्न्ड ओनली विद द क्वांटिटेटिव चेंजेस इन कंपैरिजन टू द ओवरऑल चेंजेस डिस्क्राइब्ड एंड एक्सप्लेन्ड बाय द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो ग्रोथ है वो एक सब सिस्टम है सब पार्ट है किसका डेवलपमेंट का बिकॉज इट इज़ लिमिटेड और इसमें क्वांटिटेटिव चेंजेस होते हैं क्वांटिटेटिव चेंजेस और जो डेवलपमेंट है उसमें ओवरऑल चेंजेस होते हैं दिस इज़ द डिफरेंस इन केस ऑफ ग्रोथ क्वांटिटेटिव चेंजेस एंड इन केस ऑफ डेवलपमेंट ओवरऑल चेंजेस तो क्वांटिटेटिव चेंजेस मीन्स मात्रात्मक परिवर्तन जैसे आपकी हाइट बढ़ने की एक लिमिट है एक एज के बाद आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी सो आपकी वृद्धि वहाँ पर रुक जाती है आपका हाइट है सो दिस इज क्वांटिटेटिव चेंजेस जिसको कि आप मेज़र भी कर पा रहे हैं आपकी हाइट 5 feet 4 feet जो भी है बट जैसे आपकी समझ है 5 साल में आप जितना आपकी समझ विकसित हुई है 10 साल में और विकसित हो जाती है 12 साल 15 साल में और समझ विकसित हो जाती है तो वो क्या हो रहा है आपका डेवलपमेंट ओवरऑल इम्प्रूवमेंट हो रहा है कि आपके शरीर के साथ साथ आपकी समझ भी बढ़ रही है शरीर तो एक लिमिट अगर आपकी हाइट है तो एक लिमिट में बढ़ेगी और फिर नहीं बढ़ेगी लेकिन समझ आपकी डेवलप होती रहती है बढ़ती रहती है इम्प्रूवमेंट होती रहती तो उसको हम मेज़र भी नहीं कर पा रहे तो दैट इज़ लाइक ओवरऑल चेंजेस we can say it's a part of development so now here the next point is the changes in various dimensions of one's personality are two types to kisi ki bhi personality ke do yahan par form diye hain do types diye hain quantitative and qualitative quantitative humne dekha matratmak and qualitative means gunatmak parivartan so these are the two types now Here we can see the term growth may be limited to the changes in the quantitative aspect that is increase in size, length, height, weight, expansion of vocabulary etc. So जैसा कि मैंने आपको बताया growth मतलब कि वृद्धि जिसको कि हम measure कर पा रहे हैं मापने की एक जैसे कि height है आपकी उसको लेंथ हाइट लेंथ वेट एक्सपांशन ऑफ वोकैबुलरी यहाँ पर दिया हुआ है तो ये जो है इसको हम लिमिटेड फॉर्म में देखते हैं वृद्धि को
But the term development implies the overall changes occurring in both the quantitative as well as the qualitative aspects. तो यहाँ पर जो development है उसको overall changes के रूप में दिया गया है, मतलब उसमें quantitative और qualitative दोनों तरह के form आ जा रहे हैं, दोनों तरह से development हो रहा है, overall development. जैसे आपने सुना होगा सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े में, या ऐसी बहुत सारी योजनाओं में कहा जाता है कि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट पूर्णतया विकास होना चाहिए शारीरिक मानसिक हर तरह से. सो दैट इज़ कॉल्ड डेवलपमेंट. और वृद्धि जो है वो एक लिमिटेड फॉर्म में रहती है. एंड ग्रोथ एंड वृद्धि ये जो है सब पार्ट है, मतलब दीज आर इंक्लूडेड अंडर डेवलपमेंट. सो दीज आर द थिंग्स. Now here are stages of growth and development. Growth और development की कुछ stages है. Age span for the human development stages. मतलब कि मानव के विकास के की जो stages है उसको बताया गया है. Actually मानव विकास की जो ये stages है इसमें बहुत सारे अलग अलग आपको देखने को मिलेगा जब आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे. बट इन जनरल जो चीज़ें हैं, एक्चुअली मानव विकास माँ के गर्भ से आपके जो भी बच्चा है उसके माँ के गर्भ से ही शुरू हो जाता है, और जब तक वो जीवित है तब तक के उसका विकास चलता रहता है. वुम्ब टू टुम ऐसा कहा जाता है, मतलब कि आपकी गर्भ से लेकर के और कब्र तक के ये विकास चलता है. इन जनरल जो स्टेजेस दी गई है, जो कॉमन फॉर्म में है, वो मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है. वी कैन सी देर आर टू कॉलम्स. फर्स्ट वन इज़ पीरियड और स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, सेकंड वन इज़ अप्रोक्सीमेट एज. पीरियड और स्टेजेस में फर्स्ट स्टेज है इन्फेंसी. इन्फेंसी को हिंदी में हम सेस्वावस्था कहते हैं. इन्फेंसी मीन्स सेस्वावस्था. एंड अप्रोक्सीमेट एज इज़ फ्रॉम बर्थ टू टू ईयर्स, मतलब बच्चे के पैदा होने से 2 साल तक का जो पीरियड है दैट इज इन्फेंसी. सेकंड इज चाइल्डहुड. चाइल्डहुड मीन्स बाल्यावस्था. बाल्यावस्था को 3 से 12 साल का जो पीरियड है, 12 साल का जो एज का जो बच्चा होता है उसको चाइल्डहुड पीरियड कहा जाता है. एंड हियर ऑल्सो देर आर टू पार्ट्स, प्री चाइल्डहुड एंड लेटर चाइल्डहुड. प्री चाइल्डहुड मीन्स पूर्व बाल्यावस्था, लेटर चाइल्डहुड मीन्स उत्तर बाल्यावस्था. प्री चाइल्डहुड पीरियड इज 3 to 6 years, later childhood is 7 to 12 years. Third is adolescence. Adolescence means किशोरावस्था, and the approximate age is 13 to 19 years, means 13 से 19 साल का जो period है उसको adolescence में रखा है. Then adulthood. Adulthood means जब वयस्क हो जाता है आदमी, प्रौढ़ावस्था जिसको कहते हैं, it is 20 to 60 years, और यही सबसे ज़्यादा active years रहते हैं किसी भी व्यक्ति को काम करने के लिए. देन ओल्ड एज और एजिंग. ओल्ड एज और एजिंग मीन्स वृद्धावस्था, फ्रॉम 61 ईयर्स, और वी कैन से, और इन ए स्ट्रिक्ट सेंस फ्रॉम द एंड ऑफ द रिप्रोडक्शन कैपेबिलिटी टिल डेथ. तो ये थी स्टेजेस. दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट. एंड So I have included some references here. I have taken the material from Wikipedia and one book, Advanced Educational Psychology by S.K. Mangal. Thank you friends. I hope this video is helpful. And please like, share, comment and subscribe this YouTube channel presented by Shikha Sambarkar. Thank you. Thank you very much.